हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे न्यू कैंपिंग वीडियो में। तो आज मैं सोलो कैंपिंग करने वाला हूं, तो देखते हैं कैसा रहता है आज का एक्सपीरियंस। तो बिल्कुल ही अकेला ही जा रहा हूं मैं, तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है मेरे को सोलो कैंपिंग में। कैमरा हैंडल इधर उधर, तो थोड़ा सा सपोर्ट आप बनाए रखिए प्लीज़। नए हैं तो सब्सक्राइब करें, ताकि आपके एक सब्सक्राइब से थोड़ा सा मोटिव मिले मेरे को आने वाली कैंपिंग वीडियो और दिखाऊँ आपको बढ़िया से बढ़िया। चलिए शुरू करते हैं। बाकी आप लोकेशन देख सकते हो, मेरा गांव नीचे है, तो इस साइड पे आया हूँ। तो लोगों ने यहाँ पे घास भी रखा है, तो इसको थोड़ा साइड में रखूँगा। बाकी ये जो है सरकारी बना हुआ है यहाँ पे, तो ये भी हो गया ख़त्म जैसा ही। तो पहले लकड़ी लानी पड़ेगी मेरे को, उसके बाद। तो पहले थोड़ी चाय बना लेता हूँ खुद के लिए। ठंडा भी हो रखा है, तो उसके लिए चाय पीनी पड़ेगी सबसे पहले। और देख सकते हैं आप थोड़ा मेरा, इसमें लाए चाय पत्ती, इसमें देख सकते फ्लिपकार्ट के, उसमें चीनी। बस तैयार होने वाली है चाय। फिर जंगल में तो चाय पीने का एक अलग ही मज़ा है। तो यहाँ पे अपना टेंट पिच करूँगा मैं इस साइड पे। तो देख सकते हैं आप लोकेशन कुछ इस तरह से है, क्योंकि घर से थोड़ी दूर आया हूँ, क्योंकि सोलो कैंपिंग कर रहा हूँ, तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी रात को। तो तब करके पहला एक्सपीरियंस कुछ इस तरह से ही अपनाना पड़ेगा।
तो दोस्तों फाइनली टेंट लग चुका है। बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा मेरे को, क्योंकि पहली बार ये टेंट मैंने निकाला तो बहुत ही दिक्कत हो गई। तो फाइनली ये लग चुका है। तो ये वाले सामान मेरे को अंदर रखनी पड़ेगी पहले इस साइड में। तो बैग, तो इसके लिए थोड़ी सी दिक्कत हो गई है मेरे को। ये वाला जो बल्ले बने ये गलत लाया मैं। इसकी तो बिल्कुल ही केबल बिल्कुल ही छोटी है और पावर बैंक रखने के लिए जगह नीचे है। तो अब रखे कैसे? तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा जुगाड़ कर लिया है, फोल्ड करके, तब थोड़ा टिक रहा है। तो बाकी आने वाली कैंपिंग के लिए इसका सुधार करना पड़ेगा। सोलो कैंपिंग में ना भाई जरूर चाहिए बॉनफायर, क्योंकि रात को बहुत ही ज़्यादा खतरा रहता है जंगली जानवरों को। तो उसके लिए थोड़ा जुगाड़ करना पड़ेगा अभी। तो बाकी देखते हैं भाई कैसी रहती है नाइट, अच्छे से हो जाती है या फिर कुछ गड़बड़ी होगी। ये पावर बैंक वाला जुगाड़ थोड़ा गलत हो गया। जो ये वाला बल्ब है ना, ये थोड़ा गलत आ गया कैंपिंग के लिए। अब ये तो ठीक था ना, अब पावर बैंक इसके लिए ऐसा ही रखना पड़ेगा। इधर उधर जगह नहीं है, इधर ही रखना पड़ेगा, यहाँ पहुँच नहीं पा रहा है। तो इस बार जुगाड़ कुछ इस तरह से ही करना पड़ेगा। बाकी आगे के लिए देखना पड़ेगा कोई बढ़िया सा चार्जिंग बल्ब भी, क्योंकि इसमें अब पावर बैंक साथ में ले जाऊँगा तो किस किस को चार्ज करूँगा भाई, टाइम तो लगेगा। तो ये भी बैटरी खाएगा बहुत ज़्यादा। अगर एक दो दिन के लिए कैंपिंग पे गया तो वहाँ पे दिक्कत आ सकती है। तो ये वाला जुगाड़ मेरे को कैंसिल ही करना पड़ेगा। और नाइट कैंपिंग है तो भाई रात को दिक्कत भी बहुत ही ज़्यादा होगी यहाँ पे। तो पहला एक्सपीरियंस है तो एक्साइटमेंट भी इतनी ज़्यादा है ना। तो भाई देखते हैं भाई कैसी रहती है आज की नाइट। फुल पावर मज़ा आएगा आप लोगों को भी और मेरे को भी। एडवेंचर बोलते नहीं इसी को, ड्रीम कैंपिंग है ये मेरी, शौक था पहले से ही। तो इसके लिए तो आज पहली नाइट और पहला ब्लॉग आएगा आपके सामने। बाकी आप वॉन फायर देख सकते हो भाई, नाइट व्यू बहुत ही खतरनाक हो रखा है इस टाइम। बाकी इधर परे देखो गांव जहाँ पे लाइटें जली हुई है, तो बहुत ही खतरनाक हो रखा है इस टाइम। अब मेरे को सबसे पहले खाना बनाने के लिए कटिंग करनी पड़ेगी। तो उसके लिए मेरा जुगाड़ यहाँ पे देख सकते हैं आप। ओ भाई ये खाना तो भूल ही गया, एनर्जी ड्रिंक। एनर्जी चाहिए भाई, तभी कैंपिंग करने का मज़ा आएगा। बाकी 2 मिनट का जुगाड़, देखते हैं किस हिसाब से बनाता है मैं। तो सेट करना पड़ेगा भाई। तो ये वाला है टेबल, तो ये लगे कुछ इस तरह से ही। हो चुका है तो इसके ऊपर काटें।
तो इसको रख लिया मैंने उबालने 5 मिनट। तो आजकल ना प्री विंटर चला है, तो भाई ठंडी भी हो रखी है इस टाइम ठीक ठाक ही। तो एक तो मेरी ये आग थोड़ा मेरा साथ नहीं दे रही है, पता नहीं क्यों। तो बाकी भाई बॉन फायर तो चलेगी क्योंकि प्री विंटर चला आजकल। तो भाई बिना बॉन फायर के तो भाई कैंपिंग भी अधूरी है। आप जहाँ मर्जी वहाँ जाओ, जब तक आग ना जले ना तब तक मज़ा भी नहीं आता उतना ना। तो भाई फिलहाल थोड़ा मैं आग सेक रहा हूँ। सर्दी आने वाली है तब भी भाई एनर्जी तो तब भी चाहिए बराबर। तो ये वरना अलग अलग हो चुकी है, तो इसका पानी नीचे फेंकना पड़ेगा। तो ये वाली ना अलग अलग हो चुकी है अब, तो इसका पानी नीचे फेंकना पड़ेगा। पानी में आराम आराम से मैगी बच लीजिए बस। कि प्याज भाई बिल्कुल परफेक्ट बनी है, ये बनी है भाई। एक तो जंगल में ऐसी मैगी बने तो भाई एक्स्ट्रा स्वाद आ जाता है। तो ये पहले इसको खाते हैं। हाँ भाई मज़ा आ रहा है, सामने आग हो और साथ में बनी हो मैगी, तो मज़ा तो 2 गुना हो जाता है भाई। आनंद में भाई आनंद में। तो पहले ना थोड़ा मैं गेमिंग कर लेता हूँ, तो बोर हो रखा हूँ अभी। तो टाइम हो रखा है अभी तकरीबन 9:30 के आसपास। तो ये रही अपनी गेम प्ले, देख सकते हैं। दोस्तों को बुलाएंगे और उनके साथ एक विनर चिकन डिनर करते हैं भाई। लेट्स स्टार्ट। तो दोस्तों गेम खेल के थक गया हूँ, तो टाइम देख सकते हैं आप, अभी दिख रहा है कि नहीं। ओ शिट, 10:11 हो चुके हैं, तो नाइट भी हो रखी है ओवर। तो अब करते हैं सोने की तैयारी। तो दोस्तों आज की कैंपिंग का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा मेरे लिए। तो बाकी आप कमेंट में बता देना किस हिसाब से नेक्स्ट वीडियो कैंपिंग आनी चाहिए। तो टाइम भी हो रखा है बहुत ही ज़्यादा, तकरीबन 10:30 के आसपास। ये मेरे को पता है पहली वीडियो है तो चैनल भी नया है, तो भाई सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब। मेरे को पता है आप वीडियो देख रहे हो पर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, प्लीज़ भाई सब्सक्राइब कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुभ रात्रि।